ये यहाँ पे क्या छिपा हुआ है बच्चों? ये तो भाई कार लग रहा है हमको। यहाँ पे बहुत सारे कार छिपे हुए हैं बच्चों। बच्चों हम इसको निकालते हैं और देखते हैं कि क्या क्या कार है और कौन कौन सी कार है। तो चलो बच्चों, सबसे पहले हम इसको निकालते हैं और इसको वॉश करते हैं। तो ये देखो बच्चों, ये क्या रहा। इसको पहले हम यहाँ पे ले जाते हैं पानी में और हम इसको वॉश करते हैं। ये बच्चों ये देखो, ये तो रिक्शा है बच्चों। ये देखो, ये टेम्पू वाला रिक्शा है। ये इसको कैसे चलाएंगे हम इसको? ये देखो बच्चों, हम इसको यहाँ पे रख देते हैं, फिर बाद में इसको हम चलाएंगे। फिर दूसरा हम उठाते हैं दोस्तों। ये देखो बच्चों, ये क्या है? ये तो इसको हम फिर वॉश करते हैं। ये क्या है देखा जाए। ये बच्चों ये क्या है? ये बच्चों ये ट्रक है बच्चों। ये देखो कितना प्यारा सा ट्रक है। फिर हम इसको यहाँ पे रखते हैं दोनों को साइड में। फिर दूसरा हम उठाते हैं बच्चों। ये देखो, ये बच्चों क्या है बच्चों? ये क्या है बच्चों? बच्चों ये डंपर है क्या बच्चों? चलो पहले इसको हम वॉश करते हैं कि ये क्या आता है। बच्चों इसको भी हम वॉश कर लिए। ये देखो बच्चों क्या है, ये इंडियन डंपर है बच्चों। फिर इसको भी हम यहाँ पे रख देते हैं बच्चों। फिर हम दूसरा उठाते हैं बच्चों। ये देखो, ये लग रहा है मिनी ट्रेन है बच्चों। ये ट्रेन है बच्चों। ट्रेन को भी हम वॉश करते हैं बच्चों। ट्रेन को भी हम वॉश कर देते हैं। ये देखो कितना शानदार ट्रेन है। वाह बच्चों, कितना अच्छा लगेगा इस पे हम चढ़ेंगे तो छुक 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 करेगा ना बच्चों। फिर दोस्तों हम उठाते हैं इसको। ये कौन सा कार है बच्चों? ये कौन सा कार है बच्चों? ये कौन सा कार है बताना जरा। इसको भी हम वॉश करते हैं। ये देखो बच्चों, ये देखो, ये कौन सा कार है? ये स्पोर्ट्स वाली कार है, बहुत मस्त कार है। इस पे बैठने पे बहुत मजा आता है। फिर बच्चों हम इसको भी यहाँ पे रख देते हैं। फिर बच्चों ये देखो, ये क्या छिपा हुआ है? ये बच्चों ये तो बतख है बच्चों। इसको भी हम नहला देते हैं बच्चों। इसको भी वॉश कर देते हैं। ये बच्चों ये देखो, वाह कितना प्यारा बतख है बच्चों। इसको हम ना ट्रक पर रख देते हैं। वाह कितना शानदार लग रहा है ना बच्चों। फिर देखो, ये देखो बच्चों, ये जेसीबी है। ये देखो, ये जेसीबी है। जेसीबी खुद ये गंदा हो गया है बच्चों। चलो इसको भी हम वॉश करते हैं। वाह बच्चों कितना शानदार जेसीबी है ना, मस्त है।